आजकल देखा जा रहा है कि बदलते मौसम में सर्दी जुकाम के केसेस कुछ ज़्यादा ही बढ़ते जा रहे हैं। इस मौसम में इम्यूनिटी को बूस्ट करना है तो इन 5 बातों का ध्यान रखना होगा। पहला, आपको हर्बल टी लेनी चाहिए, जैसे कि अदरक वाली चाय, लेमन टी, ग्रीन टी, तुलसी या मुलेठी की चाय। कपड़ों को लेयरिंग्स में पहने। अगर बहुत ज़्यादा एक्सपोजर वाली ठंड में जाना है तो आपको 2 से 3 लेयर अपने शरीर पर रखनी चाहिए। बहुत ज़्यादा गर्म कपड़े एकदम से इस्तेमाल करने की ज़रूरत नहीं है। अगर बच्चे बाहर जा रहे हैं तो उनको फुल क्लोथ्स ज़रूर पहनाएं। पूरे कपड़ों से उनको बचाव में रहने का मौका मिलेगा। लिक्विड डाइट ज़्यादा लें, जैसे कि पानी की मात्रा को आपको बढ़ाना होगा। कुछ लोगों के अंदर भ्रांति रहती है कि पानी कम पीना चाहिए अगर ठंड आ रही है तो। नहीं, ऐसा नहीं है। ठंड आने के बाद हवा में नमी की कमी हो जाती है और जिसकी वजह से और ज़्यादा डिहाइड्रेशन के चांसेस बढ़ते हैं। तो